नमस्कार ओडिशा आज होची 23 तारीख फेब्रुआरी मास सोमवार आजिकार पाणीपाग अपडेट आसी जाइछे। वीडियोटी आरंभ करिबा पूर्वरु आपण को गोटे छोटिया अनुरोध वीडियो को शेष पर्यंत देखिबा सहित वीडियो को लाइक करंतो एवं आपणक संगसाथी समस्त को ए वीडियोटी को शेयर करंतो जा फल सेमान मध्य आजिकार पाणीपाग संबंधी अपडेट जानि पारिबे। तेबे बंगोपसागर एवं एहार पार्श्ववर्ती भारत महासागर अंचल रे लघुचाप सक्रिय रही आसंता 24 घंटा मध्य सृष्टि लघुचाप पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर एवं एहार पार्श्ववर्ती भारत महासागर अंचल रे पहुंचीबार संभावना रही। एहार प्रभाव रे आसंता 25-26 तारीख बेलको विभिन्न अंचल रे बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा हेबार संभावना रही। तेबे एथिपाई पाणीपाग विभाग पक्षरु सतर्क सूचना जारी करा जायछे। तेबे को जिल्ला रे प्रबलरु अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही आसंतु जानिबा। तेबे से जिल्ला गुड़िक हेउछि मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, कलाहांडी, मयूरभंज, केन्दुझर, बालेश्वर, कटक, जाजपुर, भद्रक जिल्ला गुड़िक वज्रपात सहित घंटा प्रति 30-40 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबार संभावना रही। तेबे मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, नवरंगपुर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, कटक, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, खोर्धा, पुरी, केन्दुझर, जाजपुर एवं कलाहांडी जिल्लार किछि अंचल रे बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा हेबार संभावना रही। तेबे गत 24 घंटा मध्य राज्यर अनेक अंचल रे सर्वनिम्न तापमात्रा वृद्धि पाइछि। पाणीपाग विभाग केन्द्र पक्षर पूर्व अनुमान अनुଯାयी आसंता 2-3 दिन मध्य राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 2-3 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइबार संभावना रही। तेबे एही थिला आजिर पाणीपाग अपडेट। प्रतिदिन पाणीपाग अपडेट देखिबा पाई एबे ही ओडिशा खबर को सब्सक्राइब करी रखंतु एवं आपणक सांगसाथी समस्त को ए वीडियोटी को बहु मात्रा रे शेयर करंतु जा फल सेमान मध्य आजिर पाणीपाग संबंधी अपडेट जानि पारिबे एवं सतर्क मध्य होई पारिबे।